एक दिन मास्टर जी का पढ़ाने का मन नहीं था। उन्होंने क्लास में बच्चों से कहा, बच्चों आज पढ़ाई नहीं, आज थोड़ा सवाल जवाब का सेशन करेंगे। सारे बच्चे खुश हो गए। तभी मास्टर जी ने सोनू से कहा, सोनू तुम तो सबसे आगे बैठे हो, चलो एक सवाल का जवाब दो। अगर तुम खेत में जा रहे हो और अचानक तुम्हारे सामने से भैंस आ जाए तो क्या करोगे? सोनू बोला, सर मैं भाग जाऊंगा। मास्टर जी बोले, अगर भैंस भी तुम्हारे पीछे भागी तो? सोनू बोला, तो मैं कुएं में कूद जाऊंगा। मास्टर जी बोले, अगर भैंस भी कुएं में कूद गई तो? अब जो सोनू ने जवाब दिया वो सुनकर आप हंसोगे जरूर, लेकिन उससे पहले सेलिब्रिटीज को तो हर कोई लाइक कर देता है। आज देखते हैं अपनी माँ के लिए कितने लोग लाइक सब्सक्राइब करते हैं। और आपके लिए एक प्यारा सा चैलेंज है, कमेंट में आंख बंद करके मान लिखो। जो ऐसा करेगा उसके मम्मी पापा को 100 साल की लंबी उम्र मिलेगी। अब सोनू बोला, सर पहले ये बताइए कि ये भैंस आपकी क्या लगती है जो आप बार बार उसकी ही साइड ले रहे हैं?